इम्पॉर्टेंट स्टेप है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि हरे धनिए को फ्रेश रखने के लिए मैं अपने हरे धनिए के बॉक्स में रखती हूँ स्टेनलेस स्टील का स्पून। तो ये देखें, ये कोई मेरा धनिया जो है ये 1 वीक पुराना है, 1 या 1.5 वीक तकरीबन पुराना है, बट ये देखें कितना फ्रेश है ये। ठीक है, तो बहुत ही अच्छी टिप है ये, तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिएगा कि धनिए के अंदर आपने एयर टाइट कंटेनर में स्टेनलेस स्टील का बॉक्स रखा हुआ है। ठीक है।